अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, दिस इज़ अहमद लतीफ़ गुमान। तो यहाँ पे मेरे पास एक सिस्टम पड़ा हुआ है, ये है डेल का। और यहाँ पे आप देखेंगे तो ये है Core i7 Core i5 है, 7 जनरेशन है ये। तो इसकी मैं अपग्रेड करने जा रहा था हार्ड ड्राइव जो मैंने ली है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सॉलिड स्टेट ड्राइव है ये, और ये SATA, और ये है 512 GB की, और ये है माइक्रो डिजिट की। तो इसको मैं अपग्रेड करने जा रहा था, तो सोचा आप लोगों को दिखाता चलूँ। ये सिस्टम है मेरे पास डेल का, ये ऑल इन वन है, टच स्क्रीन है, 24 इंचज़ इसकी स्क्रीन है। मॉडल की बात की जाए तो मैं आपको बताता हूँ, ये रहा इसका मॉडल, आप यहाँ से देख सकते हैं। ये सर्विस टैग इंस्पायर 24 मॉडल लिखा हुआ है, 3464 सीरीज़। और इसकी मैं हार्ड ड्राइव चेंज करने जा रहा हूँ, सोचा आप लोगों के साथ भी शेयर करता चलूँ। तो चलिए इसको ओपन करते हैं। पहले आपको बताता हूँ इसके आप किस तरह से ओपन कर सकते हैं इसका बैक कवर। तो सबसे पहले क्या करना है, आपने इसको उठाना है, उठा के किसी ऐसी जगह पर रख देना है जिसके इसकी स्क्रीन वगैरह पे कोई स्क्रैचेस वगैरह या डैमेजेस नहीं आए। ये थोड़ा सोफ़ा था तो मैंने उसके ऊपर रख दिया। अब आपने सिर्फ इसकी माउंट जो है इसको बाहर निकालना है। इसके बैक कवर को ओपन करने के लिए इसकी माउंट जो है स्टैंड हम इसको ओपन करेंगे और यहाँ से इसको पुश करेंगे। इस तरह से ये ओपन हो जाएगी। उसके बाद यहाँ पे इसके स्क्रू लगे हुए हैं ये वाले, ये आपको हटाना पड़ेंगे। तो इसको हम अनस्क्रू करते हैं। इसी तरह इस सेकंड स्क्रू हटाएंगे हम। ओके, अब इसको हम उठा लेंगे, इसको रखेंगे साइड पे। अब सिंपली आपको क्या करना है, इसके साइड पे यहाँ पे लॉक्स होते हैं जिनको आपने अनमाउंट करना है, और उसके लिए आपको कोई चीज़ चाहिए नहीं है। सिंपली पकड़ें और थोड़ा फोर्स के साथ उठाएंगे, वो ऑटोमेटिकली अनलॉक हो जाएगी। थोड़ा एहतियात कीजिएगा कि लॉक टूट ना जाए। एक बार का गौर कीजिएगा, इतनी भी जल्दबाजी नहीं करनी है आपने। इसको नॉर्मली आप इस तरह से हटा सकते हो। तो लीजिए ये ओपन हो चुका है। अब आपकी मर्ज़ी है, आप इसमें कौन सी अपग्रेडेशन करना चाह रहे हैं। हार्ड ड्राइव कर सकते हैं या इसकी रैम ये लगी हुई है इसकी। तो बेसिकली मुझे जो चाहिए था वो मैंने इसकी हार्ड ड्राइव जो थी वो SATA की वो अपग्रेड करनी थी। तो ये वीडियो बनाने का मकसद सिर्फ आप लोगों को बताना था कि इसका बैक कवर आप किस तरह से ओपन कर सकते हैं। बैक कवर ओपन करने के बाद हमें इसकी जो हार्ड ड्राइव है उसके लिए यहाँ से इसका स्क्रू है, उसको जस्ट उसको निकालना पड़ेगा। और उसके निकालने के लिए सिंपली आपको स्क्रू ड्राइवर चाहिए, निकल जाएगी। अब इसकी जो केबलिंग है, डाटा केबल, वो हटा देंगे, कर रहा हूँ। तो ये रही। अब इसकी माउंट में से ये स्क्रू ओपन करेंगे, एक ये है और दूसरी साइड पे भी दो हैं, ये निकालेंगे और वो हार्ड ड्राइव फिक्स कर देंगे। तो चलिए इसको मैं खोलता हूँ। तो लीजिए हार्ड ड्राइव मैं इसकी चेंज कर चुका हूँ, ये रही। अब हम इसको माउंट करेंगे। माउंट करने के लिए आपको इसको सेम टू सेम वही प्रोसीजर, इसको लोकेशन पे रखेंगे इस तरह से। इसका स्क्रू टाइट कर दिया है हमने, और अब इसको हम कर देंगे केबलिंग। इसकी केबलिंग हो गई। अब सेम टू सेम यही है हार्ड ड्राइव जो हमने निकाली है अभी, ये 1 TB की है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। अब हम इसको करेंगे बंद करने के लिए भी आपको सेम टू सेम वही। अब इसको जैसे रखिए और पुश कर दीजिए, यहाँ पर रख के जस्ट पुश करना और ये ऑटोमेटिकली फिक्स हो जाएगा। तो लीजिए बस इतना सा काम था। तो फिक्स होने के बाद वही 2 स्क्रू जो हमने निकाले थे वो हम यहाँ पे लगा देंगे और ये सिस्टम कंप्लीट हो जाएगा।